रेगिस्तान की दोपहर थी। चिलचिलाती धूप में एक बच्चा और उसका कुत्ता थके हुए जमीन पर बैठे थे। हर सांस में गर्मी थी। गर्मी से परेशान होकर बच्चे ने मिट्टी में एक चमकता बीज बो दिया। उम्मीद की तरह वो छोटा सा बीज रेत में समा गया। कुछ ही पलों में उस बीज से एक बर्फीला पेड़ उग आया। ठंडी हवा चली और रेगिस्तान में पहली बार सुकून महसूस हुआ। पेड़ के नीचे बैठकर बच्चा और कुत्ता खिलखिलाने लगे। छांव ठंडी थी, रेत नरम लगी और गर्मी जैसे दूर चली गई। खेलते खेलते कुत्ता उछला और पेड़ से एक चमकता बर्फ का टुकड़ा तोड़ लाया। सब कुछ एक पल को ठहर गया। बर्फ खाने के बाद कुत्ता धीरे धीरे जम गया। बच्चा घबरा गया। उसकी आंखों में आंसू थे और दिल में डर। बच्चे ने लकड़ियां जमा की और उस बर्फीले पेड़ को आग लगा दी। जमी हुई हवा में अब राख की गर्माहट फैलने लगी थी। आग की लपटों के साथ पेड़ पिघला और कुत्ता धीरे धीरे फिर से सांस लेने लगा। बच्चा खुशी से रोते हुए उसे गले लगा बैठा। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें।